ऊँट एक ऐसा जानवर है जो 1 से 2 हफ्ते बिना पानी पिए रह सकता है और ज़रूरत पड़ने पर 7 महीने तक भी वह बिना पानी पिए जिंदा रह सकता है। लेकिन इस दौरान उसका वजन आधे से भी ज़्यादा कम हो जाता है। लेकिन दोस्तों, यह तो हो गई आम सी नॉलेज जो सबको पता होती है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि ऊँट जहरीले सांपों को जिंदा ही चबा जाता है। दरअसल दोस्तों, इसको एक अजीबोगरीब बीमारी होती है जिस कारण उसके शरीर में जहर बनने लगता है और इसका इलाज ना करने पर इसकी मृत्यु हो जाती है। इसका इलाज करने के लिए उसे जहरीले सांप खिलाए जाते हैं और वह खुद भी कभी कभी तो जिंदा सांपों को पकड़कर खा जाता है। जहरीले सांपों को खाने से उसकी हालत और भी खराब हो जाती है, लेकिन थोड़े दिनों बाद उसकी हालत अच्छी हो जाती है और वह स्वस्थ हो जाता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो और कुछ नया जाना हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दें।